सो लेट अस स्टडी अबाउट हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन क्लास 10 बायोलॉजी. सो फर्स्ट वी विल कंसीडर अबाउट दिस टॉपिक, व्हाट इज हेरिडिटी. सो मेनली टू वर्ड्स यू पीपल हैव बीन लर्निंग इन दिस चैप्टर, दैट इज हेरिडिटी एंड इनहेरिटेंस. दिस इज अ रिविजन क्लास, सो वेरी फर्स्ट रिविजन वी विल डू. हेरिडिटी एंड इनहेरिटेंस. Heredity is a process or a phenomenon via which the characters are getting transferred from parents to progeny. So when the process is going on, that phenomenon is called heredity. Now if something is going on, for that some specific tools are needed. Suppose you people are doing some work, so you need some tool. So the heredity is a phenomenon, and in this phenomenon the tool which is used or a vehicle which is used, that is inheritance, and the vehicle here for inheritance is a gene. Each and every individual, whether it's a microorganism or macroorganism, they would be having two copies of genes. Har ek gene ki do copies hoti hai, and these copies are called alleles. Okay, so heredity is a phenomenon via which the characters are getting transferred from parents to progeny. Inheritance is a process. In the process, the tool or a vehicle which is responsible for this transformation, they are called genes. Each and every character is having two copies of gene, which are called alleles. Okay, now as I told you that there are two characters, so let us understand about this thing. Ye jo do copies hai, for them we call them, the character is dominant and recessive. So in our body, so many characters are there, so many expressions we express during our life, like our physical characters. Na physical characters, jaise aankhon ka color, baalon ka color, height and all. So this kind of physical characters, each and every character would be expressed with the help of gene only, and every character would be having two copies of gene but expressed only one. Suppose is an example, we are taking eye color. So many shades of eye colors are there, black eyes, brown eyes, blue eyes. Any individual, he would be getting two genes for eye color, one from father, one from mother. So the character which is getting expressed, that is called dominant character, or the gene which is expressed, it is called dominant, and the gene which is getting transferred but not expressed is called recessive gene. So as an example, suppose a couple in which male is having black eyes and female mother is having brown eyes. So what the baby would be having color of eye, he would be getting one gene from father, one gene from mother. The gene which is getting expressed, uska color आँखों का वो होगा. अगर फादर का जीन एक्सप्रेस हो रहा है, देन द बेबीज आई कलर वुड बी ब्लैक. इफ मदर्स जीन्स आर गेटिंग एक्सप्रेस, देन द आई कलर वुड बी ब्राउन. सो द कैरेक्टर विच इज गेटिंग एक्सप्रेस, इट इज कॉल्ड डोमिनेंट, जो एक्सप्रेस होता है, और जो ट्रांसफर हुआ है पर एक्सप्रेस नहीं हुआ, दैट इज कॉल्ड रेसेसिव. क्लियर? डू दिस मच. Okay, so this many things are about the alleles. Now the characters, now two type of character any individuals are having, those are genotypic character and phenotypic character, means them we call genotype and phenotype. Okay, genotype is due to genome. Genome is a set of all genes. All the genes present in individual's body are called genome. And genome will exhibit your genetic characters, which is making the blueprint of human body or any individual's body, any organism's body, which is called DNA. Okay, the full form of DNA, deoxyribonucleic acid. You
इज़ द ब्लू प्रिंट ऑफ योर कैरेक्टर, मीन्स व्हाट द कैरेक्टर्स यू पीपल आर गेटिंग फ्रॉम योर पेरेंट्स. सो दिस DNA इज नथिंग एल्स बट इट्स अ लीनियर चेन मेड अप ऑफ नंबर ऑफ जीन्स, सो मैनी जीन्स टूगेदर इन अ लीनियर फॉर्म. बट यू कैन सी ओवर हियर टू बैंड्स आर देयर, टू हेलिक्स आर देयर. सो द DNA इज डबल हेलिकल स्ट्रक्चर, एक ब्लू और एक ब्लैक, दूसरा ब्लू और दूसरा ब्लैक, ऐसे दो रिबन होते हैं. सपोज के समझ लो ये दो हेलिक्स है एंड देम वी आर दिस वे वाइंडिंग ना, तो ये जो बना दैट इज कॉल्ड अ हेलिकल स्ट्रक्चर. सो DNA इज अ काइंड ऑफ हेलिकल स्ट्रक्चर जो कि जीन्स से बना है. नाउ दिस जीन्स, द जीन्स आर सिचुएटेड ऑन क्रोमोसोम दिस वे. ये ऐसे हवा में नहीं लटक रहा होगा जीन, है ना, इट इज सिटिंग ऑन अ क्रोमोसोम. तो ये जो सीजर टाइप स्ट्रक्चर जो दिख रहा है दैट इज अ क्रोमोसोम. ओके, एंड डस्टर भी नहीं मिल रहा है. नो प्रॉब्लम. ओके, सो क्रोमोसोम, humans are having 23 pairs of chromosome. Okay, this is a structure of chromosome. 23 pairs, मतलब कि total 46 chromosome. So as I told you, in genes 2-2 copies are there. वो इसीलिए है क्योंकि हमारे पास क्रोमोसोम भी पेयरिंग में है, होमोलोगस क्रोमोसोम हम जिसको बोलते हैं. बिकॉज 23 वी वुड बी गेटिंग फ्रॉम मदर, 23 फ्रॉम द फादर, सो टोटल 46 क्रोमोसोम वी आर हैविंग. दिस क्रोमोसोम्स, इसमें से द 22 पेयर्स आर द क्रोमोसोम विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सोमेटिक कैरेक्टर्स. एंड ओनली वन पेयर, मतलब कि सिर्फ दो क्रोमोसोम लास्ट वाले 45 एंड 46 आर गेमेटिक कैरेक्टर्स. सोमेटिक कैरेक्टर्स मीन्स द फिनोटाइप और फिजिकल कैरेक्टर्स जो हमारे बॉडी के स्ट्रक्चर्स के कैरेक्टर्स बताते हैं, बालों का कलर, आंखों का कलर, स्किन कलर एंड ऑल. जैसे टोटल 22 टाइप्स ऑफ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर या तो आउटर कैरेक्टर्स वी कैन सी. हम जैसे कि किसी भी पर्सन को देखेंगे तो उसको याद कैसे रखेंगे, कि अमिताभ बच्चन का फोटो दिखा के मैं बोलूँगी ये कौन हो, तो तुम शाहरुख खान नहीं बोलोगे डेफिनेटली. क्यों? कि हम सब जानते हैं उनको. तो कैसे जानते हैं? तो भाई उनकी वॉइस और शाहरुख खान जी की वॉइस, उनकी हाइट और इनकी हाइट, पर्सन के बीच में जो फिजिकल कैरेक्टर्स डिफरेंट होते हैं, इट इज़ बिकॉज ऑफ द सोमेटिक कैरेक्टर्स विच आर 22 क्रोमोसोम्स, मतलब कि 44 क्रोमोसोम्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस काइंड ऑफ द सोमेटिक कैरेक्टर्स. एंड ओनली वन पेयर, मतलब कि सिर्फ दो क्रोमोसोम आर रिस्पॉन्सिबल फॉर गेमेट. सो इन ह्यूमन वी हैव टू टाइप ऑफ गेमेटिक कैरेक्टर्स, मतलब दो गेमेट्स है. वी नो दैट मेल एंड फीमेल गेमेट. इफ मेल इज देयर देन वी विल बी हैविंग एक्स वाई, इफ फीमेल इज देयर देन इट विल बी एक्स एक्स. ओके, ऑल द एक्स क्रोमोसोम, ओनली द लास्ट वन 46th नंबर क्रोमोसोम इज अ वाई क्रोमोसोम विच इज प्रेजेंट इन मेल. Why? Because it is responsible for the development of male gonads, testicles. Okay? इसलिए मेल में Y क्रोमोसोम होता है, फीमेल में नहीं होता है. क्लियर दिस मच? ओके, सो इन दिस 22 आर द पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम, मतलब टोटल 44 एंड टू क्रोमोसोम, मतलब कि वन पेयर. ओके, सो प्लीज डोंट कंसिडर 48 क्रोमोसोम, ये पेयर एक है, क्रोमोसोम दो है. ओके, सो now let us concentrate about the study of genetics. This whole chapter, how we people are having idea about the genetics and also there was a person named Gregor John Mendel. Gregor John Mendel was the person who had studied about the genes and that is why he has been known as father of genetics. And Mendel studied genetics with the help of garden pea plant. So his experimental tool was garden pea plant. The garden pea plant, the scientific name of garden pea plant is called Pisum sativum.
See, pisum sativum when you write, it's very much necessary to remember this thing. Your P will be capital, S will not be capital. Because this is the formation of a binomial nomenclature. This may first letter of your genus will be capital. All the other letters will be small. Okay? So pisum sativum. अभी देखो जीनेटिक्स अगर हमको स्टडी करना है तो एज आई टोल्ड यू कि वी हैव 46 क्रोमोसोम तो डेफिनेटली वन और टू कैरेक्टर लेके हम स्टडी नहीं कर सकते और नॉट इवन वन और टू इंडिविजुअल ना सो मैनी थिंग्स वी नीड टू अंडरस्टैंड सो व्हाट डिड ग्रेगर जॉर्ज मेंडल डू ही टुक गार्डन पी प्लांट एंड सम ऑफ द कैरेक्टर्स ही चूज तो उन्होंने कुछ 7 कैरेक्टर्स चूज करे और उसके बेसिस पर उन्होंने इसको एक्सपेरिमेंट कंटिन्यू किया सो द 7 कैरेक्टर्स विच मेंडल चूज दोज वर लाइक हाइट ऑफ द स्टेम देन कलर ऑफ पोड एनवेलप जो होता है ना देन कलर ऑफ seed shape of pod shape of seed color of flower and position of flower okay so as I told you that we have टू जीन्स फॉर ईच एंड एवरी कैरेक्टर मीन्स एलील्स दो है डोमिनेंट एंड रिसेसिव सो फॉर दिस 7 कैरेक्टर्स टू एक्सप्रेशंस कैरेक्टर 7 है एक्सप्रेशन दोनों दो हो गए हर एक के लिए सो 14 एक्सप्रेशन 7 कैरेक्टर्स ओके सो एज आई टोल्ड यू द एक्सप्रेशन विच इज एक्सप्रेस इट इज डोमिनेंट और जो नहीं एक्सप्रेस होता है वो रिसेसिव फॉर दिस ऑल्सो डोमिनेंट एंड रिसेसिव सी इफ वी आर टॉकिंग अबाउट हाइट कुछ हाइटेड कुछ शॉर्ट होते जिसको बोलता है ड्वार्फ क्या बोलना है ड्वार्फ सी सो डोमिनेंट एंड रेसेसिव हाइट ऑफ द स्टेम टॉलनेस के लिए लेंगे कैपिटल टी ड्वार्फनेस स्मॉल टी कलर ऑफ पोड आइदर ग्रीन और येलो सो दैट वुड बी जी स्मॉल जी ग्रीन और येलो सीड में उल्टा आएगा येलो और ग्रीन If yellow color of seed, that means it is dominant seed. But if green color of pod, then it is dominant. Shape of the pod, it could be round or wrinkled. Okay? Shape of the, pod mein to inflattened or constricted. Okay? Likho sir, inflattened, constricted. Shape of seed would be round, wrinkled. Color of flower would be Either red or violet. तो violet को लेते हैं capital V, small V. या तो red and white. Okay? So small r. पर वो mix हो जाएगा इसलिए violet लिया है And position of flower either axial or terminal. मतलब flower के plant के top पर है या तो top पर नहीं है Clear? तो this many characters Mendel took and he gave experiment. Now the experiment was also of two types. First experiment using वन कैरेक्टर जिसको बोलते हैं मोनो हाइब्रिड क्रॉस ओके और दो दो कैरेक्टर लेके किया हो तो हम बोलेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस डू दिस मच फर्स्ट ओके सो लेट अस टॉक अबाउट द एक्सपेरिमेंट्स नाउ एंड मेंडल डिड टू एक्सपेरिमेंट्स वन वॉज मोनो हाइब्रिड क्रॉस एंड अदर वॉज डाई हाइब्रिड क्रॉस एज आई टोल्ड यू मोनो हाइब्रिड मीन्स फॉर द सिंगल कैरेक्टर एंड डाई हाइब्रिड मीन्स फॉर द डबल कैरेक्टर्स टू कैरेक्टर्स टुगेदर सो फॉर मोनो हाइब्रिड देखो कैरेक्टर एक ही लेना है तो एक्सप्रेशन तो डेफिनेटली दो मिलेंगे ही एंड द कैरेक्टर वॉज ही वॉज चूजन वॉज हाइट ऑफ द स्टेम ओके हाइट ऑफ द स्टेम सो डोमिनेंट कैरेक्टर रेसेसिव कैरेक्टर डोमिनेंट कैरेक्टर वॉज हाइटेड प्लांट टॉलनेस दैट इज कैपिटल टी एंड रेसेसिव वॉज शॉर्ट प्लांट मतलब कि ड्वार्फ प्लांट दैट इज स्मॉल टी सो द मोनो हाइब्रिड क्रॉस का जो रिजल्ट है फॉर दैट दिस स्क्वायर वी विल यूज एंड दिस इज कॉल्ड पनेट स्क्वायर ओके विच इज यूज फॉर द कैलकुलेशन ऑफ द जीनोटाइपिक एंड फिनोटाइपिक रेशियो ऑफ द जेनरेशन सो सी क्रॉस तो करना पड़ेगा हमको
टी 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 क्रॉस टी बोथ डोमिनेंट मीन्स दिस प्लांट्स वुड बी कंपल्सरी और टॉल प्लांट्स. टी टी अगेन टी टी सी हियर एनालॉगी इज देयर मीन्स होमोलोगस क्रोमोसोम्स नहीं है. वन इज डोमिनेंट वन इज रेसेसिव वन इज डोमिनेंट वन इज रेसेसिव बट वेन एवर द डोमिनेंट जीन इज प्रेजेंट इट वुड बी कंपल्सरी मास्किंग द मैनिफेस्टेशन ऑफ द रेसेसिव जीन मीन्स इट वुड नेवर लेट द रेसेसिव जीन टू बी एक्सप्रेस्ड वो ही एक्सप्रेस होगा अगर डोमिनेंट जीन प्रेजेंट है. एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझो तो कैपिटल वाला प्रेजेंट है तो कभी भी स्मॉल वाला जीन एक्सप्रेस नहीं होगा हमेशा डोमिनेंस ही आएगी. पर कुछ कैरेक्टर्स में ऐसा नहीं होता बट हमारे टेंथ के सिलेबस में वो नहीं है सो वी विल नॉट कंसंट्रेट ऑन इट. टी टी तो देखो होमोलोगस बट दोनों ही रेसेसिव है सो दिस जनरेशन वुड बी डेफिनेटली ड्वार्फ प्लांट्स ओनली. ओके दिस पनेट स्क्वायर नीड्स टू रिप्रेजेंट द रेशियो तो आपका जो जीनोटाइपिक रेशियो है दैट वुड बी 1:2:1 डोमिनेंट और रेसेसिव 50-50% है सो 2:1 ऑल रेसेसिव. बट फिनोटाइपिक रेशियो यू कैन राइट 3:1 क्यों क्योंकि फिनोटाइप बताता है मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स मतलब एक्सप्रेस क्या हुआ ये जो जीन्स मिले उससे एक्सप्रेस क्या हुआ तो भाई 3 generations वर लाइक दैट जो सारे की टॉल स्टेम वाले हो गए एंड ओनली 1% मतलब 4th part ओनली वुड बी योर ड्वार्फ प्लांट. सो 3:1 बिकॉज 3 capital T वी आर गेटिंग क्लियर. सो फॉर टुडे दिस मेनी थिंग्स ओनली वी विल डू रिवाइज इट एंड डू इट.